जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 7 ऑक्टोबर 2025 रोज बटुक भोजन राखेल है। बटुक भोजन की प्रसादी में शरद पूर्णिमा निमित्ते दूध पौवा तथा समोसा और चटनी की प्रसादी राखवामां आवेल छे। प्रसादीना दाता अमदावाद थी पटेल परिवार प्रसादी आपे छे। जय श्री राम। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 7 ऑक्टोबर 2025 रोज बटुक भोजन राखेल है। बटुक भोजन की प्रसादी में दूध पौवा तथा समोसा और चटनी राखवामां आवेल छे। बटुक भोजन दाता अमदावाद पटेल परिवार बटुक भोजन करावे छे। तथा आज शरद पूर्णिमा अमरा मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर 21 वर्ष पूर्ण प्राण प्रतिष्ठा पूर्ण थता 22मा वर्ष में मंगल प्रवेश। जय श्री राम। जय श्री राम। श्री मनोकामना सिद्ध हनुमानजी मंदिर महुआ आज रोज तारीख 7 ऑगस्ट 2025 रोज बटुक भोजन राखेल है। बटुक भोजन की प्रसादी में समोसा चटनी तथा शरद पूर्णिमा निमित्ते दूध पौवानो प्रोग्राम राखवामां आवेल छे। जय श्री राम। आजना दाता अमदावाद पटेल परिवार है। जय श्री राम। हालो बेटा हालो सीताराम बोलो। चलो बेटा सीताराम सीताराम। आ